दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 5 ऐसी रिंगटोन्स के बारे में जो किसी भी लड़की को इंप्रेस करने में आपकी हेल्प कर सकती है। क्योंकि दोस्तों ये रिंगटोन्स जो है काफी रोमांटिक है और काफी अच्छी है और जो काफी लोगों को पसंद आती है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिमल सिंह और आप देख रहे हैं ओ मेरे यार टेक्निकल प्यार। Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito. दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और भाई शेयर कर देना। और यदि आप ऐसे ही अच्छे टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों मेरे घंटी वाले यार बनने के लिए घंटा वाला जो बेल आइकन है उसे जरूर दबाइएगा। अच्छा दोस्तों अब मैं चलता हूं, अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, बाय बाय।